राम राम मिसारन है। आज हमारे स्ट्रीट फूड चैलेंज का 16वां दिन। ना तो आप हो गए थे रेडी, फिर चल पड़े थे अपनी दुकान लगाने। दोनों खड़ी थी गली में तो खुली खिड़की बैठ कर दोनों में लगा कर चाबी करके स्टार्ट। दोनों ने लेकर लिकड़ लिए थे हाईवे पे। हाईवे पे लिकड़ के देखा तो बहुत भीड़ हो रही थी क्योंकि चुलकाना धाम के यात्री चल रहे थे। दोनों खड़ी कर दी ठैये पे और दुकान लगाने की जगह ही नहीं थी। हाईवे पे बहुत ही भीड़ हो रही थी क्योंकि कन्हैया मित्तल पैदल यात्रा पर थे। फिर थोड़ा रास्ता होया तो हमने दुकान लगा दी थी और अपनी दुकान लगा हो चुकी थी रेडी। फिर आए हमारे पास पहले कस्टमर, इनने लगवाए थे कड़ी चावल। फिर एक और कस्टमर आई, इनने लगवाई थी मिक्स प्लेट। इन सब ने लगवाई थी रोटी सब्जी की प्लेट। ताऊ ने लगवाए थे कड़ी चावल। फिर हो गई थी शाम तो सारा सामान रखा दोनों में करके डिग्गी बंद, खुली दोनों की खिड़की, बैठ कर दोनों में लगा कर चाबी करके स्टार्ट। चाल पड़े थे अपने घर की कहनी। दोनों खड़ी कर दी थी गली में। अब पहुंच गए थे घर जाकर अपने कैमरे को दे दिया था आराम। बोलो जय श्री राम।